देखिए दोस्तों, इस प्रकार का आपने ट्रैक्टर नहीं देखा होगा। ये महिंद्रा का ट्रैक्टर डीआई तैयार किया है भाई ने। देखो आगे इसके एक ट्रैक्टर और जोड़ के, ये देखो पावर स्टीयरिंग देखो दोस्तों, इसकी कटाई देखो आप। ऐसा वीडियो आज तक आपने पहली बार देख रहे होंगे, पहले कभी नहीं देखा होगा। वीडियो को शेयर जरूर कर देना दोस्तों। इसी तरह के वीडियो देखने के लिए पेज को फॉलो कर लेना, वीडियो को लाइक भी कर देना। वाह यार, क्या ज़बरदस्त जुगाड़ लगाया है।